आज तो हद ही हो गया। छोटा चेतन को एते राग लागला जे से तलाक नै गला जेते सब फास्ट फूड रो काहे कि कहले हम बड़ मान को जो खाइबा जिंसटा नॉर्मल लागि थाए मजा लागि थाए सेही जिंसटा ए मान को टिक्के लंका देले मते जळी थाए किंतु हम परे किछ लंका खाइ महिला को जेते लंका देले भी से कम ही हेते कोन दुइटा बाछि के देबर तो खाइ देला किंतु याकू कदापि न फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट मते फेल हे गला मंचूरियन टे जळोनी बोली कहिबार मते से खाइलानी किंतु जोर जबरदस्ती टाणी आनी के खुआई देबारु जानला कि सेते लंका पड़ीनी संगे संगे गुट्टे मिनिट रे खाइ पकेला खाने के बाद बाहर आके थोड़ा खेलने के लिए उसने कहा तो मो भी कहली हो चाले किंतु से तार कोठू रांजी बाड़ी टेकी आनी की खंड खंड करी कहूची तुणो रांधुची तू अलबत खाइबू मु मने मने भाबिली यारी संगे आसीबा ही भूल करदी सकाळ सकाळ पळेबो बोली से तार मन भरी खेली पकई दे जैसे सुबह हुआ पूरा एकाबरी चक्का चखई की बाहर की गाड़ी रे बसी से तार बाय बाय करबार लागी गला गाड़ी रे बसची बोली तार खुशी 100 ରୁ 100 ताको छाडी के आसीची कि नहीं व्हाट्सएप रे गोटे वीडियो चली आस्थिला जोतरे की रिसी खाउतला सेतिको खाउ खाउ ताको 2-3 घंटा लागि जाइथिला बाय।